ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ଦେଶ ଆମ ଦେଶ ଆମ ଦେଶରେ ଆମେ ଶିକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଦୀର୍ଘ 75 ବର୍ଷ ହେଲାଣି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ପ୍ରାଥମିକତା ଦେବା କଥା ଆମେ ଦେଇନାହୁଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ 68 ମସିହାରେ ଆମେ କହୁଥିଲୁ କୋଠାରୀ କମିଶନରେ 6% ଜିଡିପି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବୁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ହେଲାଣି 2020 ରେ ମଧ୍ୟ ସେଇ କଥା କହୁଛୁ। ଶିକ୍ଷାରେ ଅର୍ଥ ଖର୍ଚ୍ଚ ହୁଏ ନାହିଁ। ଶିକ୍ଷକ ମାନଙ୍କର କଥା ମୁଁ କହୁଥିଲି, ଶିକ୍ଷକ ମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ସମ୍ମାନ ଦିଆଯାଏ ସେ ସମ୍ମାନ ଏଠି ନାହିଁ। ଏବଂ ପବ୍ଲିକ ଫଣ୍ଡେଡ୍ ଏଜୁକେସନ ସିଷ୍ଟମ ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହେଉଛି ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ଦେଶରେ, ଯେଉଁଟା ଗରିବ ଘର ଘର ପିଲା ପଢ଼ିବେ, ମାର୍ଜିନାଲାଇଜ ସେକ୍ସନ ପିଲା ପଢ଼ିବେ। ଏଇଠି ଆମେ ବଡ଼ ବଡ଼ କଥା କହୁଛୁ କି ସେ ଦିଗରେ ଯାଉନା। ତେଣୁ ଏଇଠି ଗୋଟେ କଥା ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଓଡ଼ିଶା କଥା 10+2+3 86ରୁ ହେଲାଣି ଚେଞ୍ଜ ହେବ, ଆଜି 2023 ହେଲାଣି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଚେଞ୍ଜ ହେଇନି, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ହେଇପାରିନି। ଆପଣ ପରୀକ୍ଷା କରିବେ, ଦୁଇଟା ବୋର୍ଡ଼ ଅଛି, ପ୍ଲସ୍ ଟୁ କାଉନସିଲ୍ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ବୋର୍ଡ଼ ଅଫ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଏଜୁକେସନ, ପରୀକ୍ଷା କିଏ କରିବ? ଦୁଇଟା ବୋର୍ଡ଼ ମର୍ଜ ହେବ କି? ନବମ ଦଶମ ଏକାଦଶ ଦ୍ୱାଦଶ ଯଦି ମିଶିଯିବ, ଏଠି ଏଠି କମ୍ପୋଜିଟ୍ ସ୍କିମ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆଇସୋଲେଟେଡ୍ ସ୍କିମ୍ ନୁହଁ, ନବମ ଦଶମ ଏକାଦଶ ଦ୍ୱାଦଶ ମିଶିଯିବ, ମିଶିଗଲା ପରେ ସେ ପରୀକ୍ଷା କରିବ କିଏ? ବୋର୍ଡ଼ ରହିବ ନା ନା କାଉନସିଲ୍ ରହିବ? ମେନି ଟେକ୍ନିକାଲ ଇସ୍ୟୁଜ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଏନ୍ସିଆର୍ଟି କରିକୁଲମ୍ ଫ୍ରେମୱାର୍କ କହୁଛି, ଖାଲି କରିକୁଲମ୍ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ହେବନି, କିଏ ପଢ଼ିବ, କିଏ ପଢ଼େଇବ, କିଏ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବ? ତେଣୁ ଗୋଟେ ଡିସ୍କସନ୍ ହେବା ଉଚିତ। ଆମର ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ଛାଡ଼ିଛନ୍ତି, ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ଦେଇଛନ୍ତି, ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀ ମାନେ ମତାମତ ଦେବେ, ସେଥିରେ ଆମର କିଛି କହିବାର ନାହିଁ। ଆମେ ବି ସଂଗଠନ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ମତାମତ ଦେବୁ, କ'ଣ ହେବା ଉଚିତ କ'ଣ ନ ହେବା ଉଚିତ ଆମେ କହିବୁ, କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ମୋର ମତ ହେଉଛି ଆମେ ଗୋଟେ ସଂଘୀୟ ରାଷ୍ଟ୍ରରେ ବସବାସ କରୁଛୁ। କରିକୁଲମ୍ ଫ୍ରେମୱାର୍କ ଉପରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର କାବେ ତ ଉଠାଇଦେଲେ, କାବେ ଆଉ ନାହିଁ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଡ଼ଭାଇଜରି ବୋର୍ଡ଼ ଏଜୁକେସନ ମଧ୍ୟ ଆଉ ଫଙ୍କସନିଂ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଏହି ଅବସ୍ଥାରେ ରାଜ୍ୟ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବ, ତେଣୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରାଯାଉ। ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର, ଯେଉଁ ସରକାର ମଧ୍ୟ ଆମର ବୁଦ୍ଧିଜୀବୀମାନଙ୍କ ସହିତ, ଶିକ୍ଷାବିତ୍ମାନଙ୍କ ସହିତ, ଶିକ୍ଷକ ସଂଗଠନ ଆଲୋଚନା କରି ମତାମତ ଦିଅନ୍ତୁ। ସଚିବାଳୟ ଭିତରେ ବସିକିରି ସେକ୍ରେଟେରୀ ତାଙ୍କର ରିଆକ୍ସନ ଦେଲେ ମଧ୍ୟ ତା ଫଳ ହେବ ନାହିଁ। 10+2+3 ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ହେଉନି, 1986 ଏଜୁକେସନ ପଲିସିର ବହୁତ କଥା ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ହେଉନି। ତେଣୁ କାଗଜ କଲମରେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛି, ସମଗ୍ର ଭାରତକୁ ଯିଏ ଦେଖିଛି, ଯେଉଁଠି ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲାଣି, ଓଡ଼ିଶାରେ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେଉଛି, ଭାରତରେ ବନ୍ଦ ହେଉଛି, ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ସ୍କୁଲ ଟୁ କଲେଜ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହୁଛି, ସେ ଅବସ୍ଥାରେ ଆମେ ସିମେଷ୍ଟର ସିଷ୍ଟମକୁ ଜମ୍ପ କରିବା ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ପ୍ରିମାଚୁଅର, ଟାଇମଲି ହେବ ନାହିଁ, ଏହାର ଡିଜାଷ୍ଟର ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପଡ଼ିବ, ବେଶୀ ଇମ୍ପାକ୍ଟ ପଡ଼ିବ ପବ୍ଲିକ ଫଣ୍ଡେଡ୍ ଏଜୁକେସନ। ଅଧିକ ଆଲୋଚନା ପାଇଁ ସତ୍ୟବ୍ରତ ପରିଚୟ ଅଛନ୍ତି ଉପାଧ୍ୟକ୍ଷ ଓଡ଼ିଶା ଅଭିଭାବକ ସଂଘ। ସତ୍ୟବ୍ରତ ବାବୁ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିଛି ଆଲୋଚନାକୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଯେଉଁ ମାଟ୍ରିକ ବୋର୍ଡ ପରୀକ୍ଷାକୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚା ଚାଲିଛି କି ମାଟ୍ରିକ ବୋର୍ଡ ପରୀକ୍ଷା ଆଗକୁ ରହିବନି, ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି ଅନୁଯାୟୀ ଆଗକୁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇପାରେ, ଏ ଯେଉଁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବା ଦ୍ୱାରା ଯେହେତୁ ଆପଣ ଅଛନ୍ତି, ତ ପିଲାଙ୍କ ଉପରେ ଏଇ ଗୋଟେ ଚାପ କମିବ ନା ଚାପ ଆହୁରି ବଢ଼ିବ, କାହିଁକି ନା ସେମିଷ୍ଟର ସିଷ୍ଟମ ହେବ ବୋଲି ଆଲୋଚନା ହେଉଛି? ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, ଏଇ ଯୋଉ ସିଷ୍ଟମ ତ ନୂଆ ଏଜୁକେସନ ପଲିସି ନୂଆ ଏନ୍ଇପି ଲାଗୁ ହଉଛି, ଏଇଟା ତ ସ୍ୱାଗତ ଯୋଗ୍ୟ, ଆମେ ୟାକୁ ନୂଆ ବୋଲି ଭାବୁଛେ। ଏଇଟା ତ ଏତେ ଜଲ୍ଦି ଆମେ ତ ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବା, ନ କରିବା ତ ସେ ସମୟ ହିଁ କହିବ, କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଆମେ ଯୋଉ ଥ୍ରେଡ୍ରେ ପଡ଼ି ଯୋଉ ସିଷ୍ଟମରେ ଚାଲିଛେ ପିଲାମାନେ କରିଛନ୍ତି ତାକୁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହବ, କାରଣ ଯେତେବେଳେ ନୂଆ ଆପଣଙ୍କ ଦେଖିବେ ଆପଣ ନିଜେ ଯୋଉ ଆପଣ କରୋନା ପରେ ପରେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଏକ୍ଜାମ ହେଲା ସବଜେକ୍ଟ ଟାଇପ୍ ଅବଜେକ୍ଟ ଟାଇପ୍ ଯେତେବେଳେ 40-40 ମାର୍କର ହେଲା ଏକ୍ଜାମ, ସେତେବେଳେ ବହୁତ ପିଲା ଖରାପ କରିଛନ୍ତି, ଏକଦମ ଖରାପ କରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏମିତି ନୂଆ ଯେତେବେଳେ ଆସେ କନସେପ୍ଟ କିଏ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହୁଏ ଫର୍ଦର ଟାଇମ୍ରେ ସେ ଅନୁସାରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ତାକୁ ଆକଣ୍ଡ ପିଲାଙ୍କ ଆକଣ୍ଡ ହେଇଯିବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ହବନି। କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଯେତେବେଳେ ସରକାର କରିଛନ୍ତି ଅଲ୍ ଓଭର ଇଣ୍ଡିଆରେ ଏଇଟା ଲାଗୁ ହଉଛି, ସମସ୍ତଙ୍କ ସମାନ ବା ଲାଗୁ ହଉଛି। ଆଜ୍ଞା, ଯେତେବେଳେ ସେମିଷ୍ଟର ସିଷ୍ଟମ ହେବ, ମାଟ୍ରିକ ପରୀକ୍ଷାକୁ ଗୋଟେ ଜୀବନର ମୂଳ ପରୀକ୍ଷା ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ପିଲାଙ୍କ ଉପରେ ବହୁତ ପ୍ରେସର ପଡେ, ପିଲାଙ୍କ ଉପରେ ଚାପ କମିବ ସେମିଷ୍ଟର ସିଷ୍ଟମ ହେବା ଦ୍ୱାରା? ନା ନା, ଏଇଟା ତ ଆଜ୍ଞା ଏଇଟା ତ ସେମିଷ୍ଟର ହେଇଯିବ ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରତି 6-6 ମାସରେ ଗୋଟେ ସେମିଷ୍ଟର ହେଇଯିବ, ସେଟା 8ଟା ସେମିଷ୍ଟରରେ କ୍ଲିଅର ହବ, ଯାଇକି 7ଟା ସେମିଷ୍ଟରରେ 8ଟା ହଉଛି ତାର ଫାଇନାଲ। ଏଇଟାରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ଭାବୁଛି ଭଲ ହବ, କାହିଁକି ନା ଯେତେବେଳେ ପିଲାଟାକୁ ବୋର୍ଡ ପରୀକ୍ଷାରେ ଯୋଉ ପିଲା ପ୍ରେସର ହଉଛି ସେଟା 12ରେ ତାକୁ ଆଉ 12ରେ ତ ଉଠିଯିବ, ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ସ୍କୁଲିଂ ହେଇଯିବ, ଆମର କଲେଜଟା ସ୍କୁଲିଂ ହେଇଯିବ, ତେଣୁ ସେଇଟା ପାଇଁ ମୁଁ ଭାବୁଛି ବେଟର ହବ। କିନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ ମୁଁ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନ ହେଇପାରେ, କାରଣ ପିଲାମାନେ ଏତେ ବଢିଆ ଆଜିକାଲି ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟେଡ୍ ପିଲା ଅଛନ୍ତି, ପିଲାଟାକୁ ଯୋଉ ପ୍ରକାର କରି ପଳେଇବେ, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଭାବୁଛି ନୂଆ ନୂଆ କନସେପ୍ଟ ୟୁଜ୍ କରିବା ଭଲ, ତାରିଟା ମୁଁ ଭାବୁଛି ମୁଁ ଅଭିଭାବକ ସାର୍ କହିବି ଯେ ଭଲ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ସଦସ୍ୟ ହଉ, କିନ୍ତୁ ନୂଆ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଆସିବ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଇପାରେ, ତାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପିଲାମାନେ। ଆଚ୍ଛା, ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସହାୟକ ହବ। ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ ଚାହିଁବି, ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ବିଷୟ ଚୟନ କରିବାକୁ ସୁଯୋଗ ମିଳିବ, ଆଉ ଯୋଉ ପରୀକ୍ଷାର ଚାପ, ପାଠ୍ୟକ୍ରମର ଯୋଉ ବୋଝ, ତାହା ରହିପାରିବନି ବୋଲି ଆମେ କହିପାରିବା କି? ପିଲାମାନେ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ କିଏ ସାଇନ୍ସ ଷ୍ଟ୍ରିମ୍, ଯିଏ କଳା ପଢୁଛି ଆର୍ଟ୍ସ ପଢୁଛି ସାଇନ୍ସ ନେଇପାରିବ, ଯିଏ କମର୍ସ ପଢୁଛି ସେ ଆର୍ଟ୍ସ ଏବଂ ସାଇନ୍ସ ମଧ୍ୟ ନେଇପାରିବ, ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଇଜି ହେବ? ଏଇଟା ବହୁତ ବଢିଆ ହେଲା,
हेलो आगे कोंदो बहुत कारण इंग्लिश स्कूल रे पाठ पढ़ो साइंस तो कमर्स कमर्स तो आर्ट्स ना जो कला चाहिए पिला नहीं पार जो गोटे कौन प्रमोट करा गला गोटे कलाकार को प्रमोट कर गोटे कलाकार गोटे पिला चाहिए कला करने बहुत फैसिलिटी अच्छी से जो कला को ग्रहण कर तार निज रोजगार पंथा से बाहर कर आगर कौन था खाली साइंस पढ़ुते पढ़ी जाए इंजीनियर होते डॉक्टर होते बेसिक चलते कमर्स पढ़ुते अलग बाटू जाते बिजनेस को जाते यही जो पैटर्न तीन टा था यहीटा मुझे भावे बेटर हम पाला बहुत पिला बहुत डायवर्ट हो जाए विभिन्न प्रकार कलिकोटे विभिन्न डायवर्ट हो जाए सत्यव्रत बाबू मो सहित स्टूडियो गेस्ट अच्छा शिक्षावित मैंने अच्छा जो मान दीर्घ बर्ष एक्सपीरियंस रही तो से कहवा कथा जदि पिला बे सहायक हे कि आम पाखे से भित्तिमि इनफ्रास्ट्रक्चर रही कि कहीं आज भी देखो अनेक स्कूल टीचर नहांती अनेक कलेज लेक्चर पदवी खाली पड़ी तो आम गोटे योजना तो शुणा को सुंदर लगुच बास्तव में जब गोटे योजना रूपायन करवा हुए से भित्तिमि की सुदृढ़ कर ठीक कथा जो मैंने अच्छा मोर मोर अच्छे से जोटा कौन ठीक कथा कौन एकदम सत कथा एटा तर निराड सत कथा एमाने कहिबा आउ प्रैक्टिकली देखिबा से देखि जों बोले कहिसोंती एटा सत कथा किंतु आमर इंफ्रास्ट्रक्चर ओडिसा रे मु जे ओडिसा कथा कहा जिवो ओडिसा कथा इंफ्रास्ट्रक्चर त नाही गोटे गोटे जागा रे 12 क्लास पर्यंत क्लास करिया पे गौरु से जागा ही नाही क्लासरूम कोन आपण हिसाब करू एथि वर्तमान प्लेइंग रु आरंभ हबो माने गोटे मोंटेसोरी टू प्लेइंग रु आसीबो छोट पिला दिए से रही 12 पर्यंत केतरा घर हलाणी केतरा सेशन हलाणी तापे केते टीचर केते आया सब केते आपण केते ताकु जोगिबे तार इंफ्रास्ट्रक्चर काही जे ये मु तो देखु जे ओडिसा रे लागू हबो बहुत स्कूल बंद हे जिवो ओडिसा रा गोहाई ओडिसा गवर्नमेंट बहुत स्कूल बंद हे जिवो आ प्लस प्राइवेट स्कूल देखिले सबटे अप टू 6 पर्यंत अछि से जगह तंग 12 पर्यंत जागा नाही तमन प्राइवेट घर स्कूल करछो ओके सतो आपटी हम सतो अनुरोध करबे आपण हम सतो के रुहंतु से तो जुगल किशोर मादी आपण ते एकमत हेबे जो कथा कहउछंती अभिभावक संघ जो स्कीम टी आम बहुत भल देखा जाऊँगी इम्प्लीमेंट कले तार जो सुफलटा पाई जो भित्तिमि दरकार इनफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी दरकार से जिन आम पाखे ना आम खाली कटक भुवनेश्वर टू कनसीडर करवा देखा अनेक स्कूल ठीक अच्छी किंतु आप जब इंटीरियर को जापर बहुत दूर को जापर कोरापुट जयपुर नवरंगपुर ये सब जगह को जापर से आमर जो स्कूल गुड़िक अच्छी कलेज गुड़ी से टीचर ना घर ना पिला बसवा लगी जगह ना एवं ये जो कथा से भद्र व्यक्ति कहते पिला गोटे किडन गार्डन नर्सरी स्टार्ट कर 12th पर्यटन पाठ पढ़ता से जो इनफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी से जिनस ना से क्षेत्र में आम के सक्सेसफुल इम्प्लीमेंट कर डाउट रोच सन्देह रोचा सक्सेसफुल अच्छा ठीक अच्छे राधा डॉक्टर राधामोहन पंडा ये प्रकृत में देखा कि पिलां बे सहायक हम बोले जो अभिभावक संघर उपाध्यक्ष कहते कि तो आप कौन लगुच जो सहरांचल जो देखिए कि विकास पहुंची से तो निश्चित भाव में भित्तिमि रही विशेष करके उपात अंचल तो ये के चैलेंजेस रही आप भाई उपात अंचल तो भित्तिमि ना माने उपात अंचल देखिए कहीं आम जो गोटे प्लां करने जाऊँ आम जो गोटे कार्यकारी करने को जाऊँ भारत बर्षरांचल ग्रामांचल सबुठ देखा कि सुविधा मिल पा तेणु सबुठ देखा कि भित्तिमि रहा दरकार भित्ति बिना भित्तिमि आम शिक्षार उन्नति केमी करवा आम खाली गोटे प्रोग्राम करदे आम जबरदस्त लदिदे सरकार उपरे हेनी जमी सर आम कमी सर कहते जे एनसीईआरटी इंस्ट्रक्शन को जे स्टेट मानव एमती किसी माने ना बर्तमान सुधा भी आम देखूँ आम ओडिशा गवर्नमेंट रे 1-8 क्लास 1-8 जो सिलेबस डेवलप कराई स्टेट एससीईआरटी डेवलप कर किंतु 9-10 जो सिलेबस डेवलप होती बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन डेवलप कर 9-10 एवं 1-8 भितर जो सिलेबस टी ये मानने देर इज बिग गैप बिटवीन से 8 and 9 सेमती 11-12 जो होती मानने कलेज र अध्यापक मान तैयारी कर छन जा रे भी क्लास 10 सहित 11 नो समझ देयर इज ए बिग गैप तो ए इशु जो ताको एक गोटे भिन्न प्रतिक्रिया मध्य सामना कासो छी कहबा कथा कि पिलांक ऊपर बोझ कमीबो अपन चाप कमीबो अपन तास सेमेस्टर रे चाप मध्य प्रति सेमेस्टर रे बढ़िबो ठीक छ म फेरो छु वर्तमान मो सहित सह अध्यक्ष राज्य अभिभावक संघ रे अछंती प्रश्न विषय अछंती सिक्त प्रश्न विषय अपन को स्वागत करै छु लचना को आग को जो चर्चा होछि कि मैट्रिक परीक्षा बोर्ड परीक्षा जीवन रो गुरुत्वपूर्ण परीक्षा रही न पारे सेमेस्टर सिस्टम हेबा को जाउछि त जदि सेमेस्टर सिस्टम हबो नवंबर रो द्वादश पर्यंत पिलांक पई केते दूर सहायक हेबो देखु ये सामने जो व्यवस्था नूतन भाव घोषणा करने को जाऊँगी जाऊँगी जहाँ प्रस्तुति बोली खबरकगज एनसीईआरटी पक्ष दिखाई निश्चित भाव स्वागत जो पदक्षेप
मोर पूर्ववर्ती वक्ता जहाँ शेष समय कहते मुझे शुणुली कथा कौन जिते आप नाइन टू ट्वेल्व पर्यंत सिलेबस को फेज वाइज सेमिस्टर वाइज करने को चाहते से आपण को यही सिस्टम टा प्रथम श्रेणी प्री प्राइमरी व्यवस्था को चिंता करा पड़ो जे प्री प्राइमरी पिलाटी कौन पाठ पढ़ुला तापर प्राइमरी कौन पढ़ला आपणकर सिक्स सेवेन्थ कौन पढ़ला एट नाइन्थ कौन पढ़ला तो प्राय प्रायर टू प्राय प्री प्राइमरी अप टू ट्वेल्व पर्यंत आप सिस्टम टा से अनुजाई पकेबा पड़ो ता माने नो जे आप आज का सका चेंज करदे यहाँ ठीक हो जहां पूर्व जो वक्ता कहते जे एट नाइन्थ सहित नाइन टेन्थ ट्वेल्थ रामंजस्य रोना ना ता नुहे सामंजस्य रही किंतु जिते आम सेमिस्टर वन अनुजाई पाठ पढ़ा पे आपने व्यवस्था करे आप मेट्रिक रे टेन्थ रे जो गोटे परीक्षा दौरान पिला गोटे हेडाक रोचे से परीक्षा को कमी भल करेंगे सेटा को कमी पिला हेडाक कमे से पूरा थ्रू आउट द इयर और थ्रू आउट द सेसन से पिला तैयार हो मुझु मोर मन हो पाने संपूर्ण भाव में चापमुक्त हो पारे ना पाने चापमुक्त होबेनि बर पाने चापग्रस्त हे जी आप प्रति सेमिस्टर से व्यवस्था को आप ग्रेडेशन करार ग्रेडेशन अच्छा प्रश्न जो राज्य पिला कौन प्रभाव पड़ पे ग्रेडेशन न करेंगे परवर्ती अवस्था जो अच्छी हायर अवस्था भी प्रभाव प्रभाव पड़ो द्वितीय कथा हूँ जदि प्री प्राइमरी एजुकेशन सिस्टम टाक से अनुजाई न करेंगे आपंकर एथेर आउ गोटे जिनस पर जड़े सब्जेक्ट को चॉइस करके आपण को जने पिला मान को पर प्रभाव पड़ पर धन्यवाद प्रश्न बाबू आपण हम से तो अधिक आलोचना करित पर प्रोफेसर अमिय महंती आपण कोन भाबु चंती पे जो बड़ परिवर्तन हेबा को जाउची निश्चित भाव राको तो स्वागत करा जाउची किंतु पिला मान को पर कोन प्रकृतरे प्रभाव पड़िबो एटा मु मूलरो कहिति ये जो जातीय शिक्षा नीति जहाँ हूँ सोर्स से सोर्स को आप डिटेल पढ़े मुझे पढ़ी 485 पृष्ठ से सीट गोटे ड्रीम एवं रियलिटी कंट्राडिक्शन रही स्वप्न देखा एवं वास्तवता से कंट्राडिक्शन छत्र छत्र प्रतिफलित ये कहा पाने चापमुक्त हे आम कहू चापमुक्त हे ना द्वितीय कथा द्वितीय पिला खुशी होती साइंस पिला आर्ट्स पढ़ो आर्ट्स पिला कमर्स पढ़ो हिस्ट्री पिला पॉलिटिक्स पढ़ो खुशी होती एजुकेशन पॉलिसी रे कौन कहे जे मल्टी डिसिप्लिनरी इंस्टीट्यूशन हम जो साइंस आर्ट्स लास्ट कमेंट कौन प्रकृत में परिवर्तन हो सहित जो गणित विषय प्रति अधिकांश पिला जो गोटे भय रही है कि जो कथ कह पाला रोचक ढंग से मैथमेटिक्स पढ़ा गोटे देखिए कि पिला भय दूर हो पार कि मैथमेटिक्स पढ़ाई मैथमेटिक्स टीचर आगे अपॉइंटमेंट करा दरकार मैथमेटिक्स जो मैंने पढ़ाऊँ आमर ओडिशा रे किछ टीचर अच्छा जो मैंने बिल्कुल मैथमेटिक्स पढ़ी ना से मैथमेटिक्स पढ़ते पिलार फंडामेंटल क्लियर करा लगे आगे प्रथम मैथमेटिक्स टीचर आप जो मेथड पढ़ातु जदि शिक्षक निजे ट्रेन निक्षक निजे मैथमेटिक्स पढ़ी न से जो मेथड पढ़ाले पिला किसी तार सुफल पाए तेणु प्रथम आम मैथमेटिक्स टीचर ही अपॉइंटमेंट करा पड़ो जी मैथमेटिक्स पढ़ी मुझे पढ़े पार ये कि मैथमेटिक्स बोझटा बढ़ी जाऊँ प्रथम श्रेणी जो पिलाने पढ़ुंस जो टीचर मैंने पढ़ाऊँ से मैथमेटिक्स पढ़ी ना सरकार राज्य सरकार आवश्यकता रही पिला स्वार्थ को दृष्टि रखी नहीं हटात निष्पत्ति नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जहाँ भी कर नीति नियम ठीक अच्छे जो प्रोग्राम कराई आडप्ट करा किंतु वास्तवता को आने के लिए समय लगे हठात आडप्ट न कराऊ कहीं हठात आडप्ट कले आम सेमिस्टर सिस्टम को एपर्तंत सेमिस्टर व्वज ना टीचर कनसर्ण अच्छे ना पिला कनसर्ण अच्छा आम हठात जो सेमिस्टर को आडप्ट करवा आम तो आडप्ट अलरेडी कर सारी कहे भूल हम ना मानने जो आप समय कोरोना पीरियड में से आम तो अलरेडी आडप्ट कर सारी नुआ ढांचे परीक्षा करे
माने 20 मार्क्स रोज स्कूल बेस्ड इवैल्यूएशन एंड 80 मार्क्स रोज बोर्ड बेस्ड इवैल्यूएशन एवं सेथरे सेमेस्टर रे 40 मार्क्स रे एग्जाम होची एवं दीटा जगह र सम्मिलित मार्क अनुसार ते पिला रिजल्ट बाहरुची किंतु एटा केते जे आपण देखिबे मन पकांतु बिफोर कोरोना जेतले रिजल्ट पब्लिश होतला जे 81-85% भितर मैक्सिमम बोर्ड रिजल्ट होतला किंतु वर्तमान आम देखुचे कोरोना र परे 99% रिजल्ट होती बोर्ड इवैल्यूएशन रे तने आमे या द्वारा कोन भावुचे कि आमे गुणात्मक शिक्षार विकास घटी ओडिसा रे पिला संख्या केवल पास संख्या बढ़े दिले जे गुणात्मक शिक्षा बढ़ी जो मुंह तो कहीं ठीक भावुनि तले हठात केमती 81% 99% केमती हो जाउछ तले सेमिस्टर सिस्टम रे जो 20 मार्क्स स्कूल बेस्ड इवैल्यूएशन होछि अनेक कथा आसुछि जे कथा सर आपण कहउछन्ति वर्तमान समय रे वर्ष को गोटिए परीक्षा होई मध्य ठीक भाबरे हमर परिचालित होई पर नाही केउठी प्रश्नपत्र लीक होउछि त आ केउठी परीक्षा केन्द्र रु खाता बाहर को चली आसुछि आ एभळ स्थिति रे सर आपण देखन्तु 4 वर्ष रे किभळी 8टी परीक्षा सुरुखुरी रे शेष हेबो ताकु नै कि मध्य अनेक प्रश्न वर्तमान समय रे सामना कसुछि किंतु पिलांक उपरे बोझ कमी बना बोझ पडिबो होइत परवर्ती समय रे स्पष्ट हेबो जतिओ वर्तमान समय रे अभिभावक एवं बुद्धिजीवी मानक परामर्श नै जाइछि बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर अमय कुमार महांती बहुत बहुत धन्यवाद श्रीयुक्त जुगल किशोर महांती और धन्यवाद डॉक्टर राधामोहन पंडा आप समस्त को बहुत बहुत धन्यवाद आलोचन अंशग्रहण करवर्तमान समय होगा गोटे छोटे ब्रेक और खूब शीघ्र फेरवा।